हेलो फ्रेंड, खस्ता गुजिया बनाएंगे आज। तो सबसे पहले ड्राई फ्रूट को घी में हम थोड़ा देर के लिए भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें अब हम 2 बड़े चम्मच नारियल का खोबरा डाल देंगे। इसको भी कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। वापस उसी पैन में सूजी भून लेंगे। तो सूजी को हम थोड़ा सा लाल कर लेंगे। सूजी जब लाल हो जाए तो एक बॉल ले लेंगे। बॉल में भुने हुए सब डाल देंगे। इसमें हम पिसा हुआ चीनी डाल देंगे। इलायची पाउडर डाल के मिला के तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हम आटा गूँथ के तैयार कर ले रहे हैं। आटा में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको गूँथ लेंगे। यहाँ पे इस तरीके से पुड़िया बेल लेना है। अब हम गुजिया के साँचा में डाल के इसको भर के और तैयार कर लेंगे। तो चलिए इसे छान लेते हैं। रेसिपी कैसा लगा कमेंट करके बताएं और रेसिपी को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।